हेलो एवरीवन, लेट्स रिव्यू बेबी ऑर्गेनो कॉफ एंड कोल्ड गमीज टुडे। मैंने ये गमीज शान्विका के फ्रेंड के पास देखा था, तो मैंने भी इसे बेबी ऑर्गेनो के ऑफिशियल वेबसाइट से ऑर्डर किया। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसमें हनी, जिंजर और यष्टिमधु जैसे आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं जो कॉफ एंड कोल्ड में बहुत ज़्यादा रिलीफ देते हैं। ये कंजेशन को रिड्यूस करते हैं और ओवरऑल रेस्पिरेटरी हेल्थ को भी इम्प्रूव करते हैं। इतने सारे बेनिफिट्स हैं इसमें, मैं सजेस्ट करूँगी आप इसे डेफिनेटली एक बार ट्राई कीजिए। और बदलते मौसम के साथ बच्चों की सेहत का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, तो ऐसे में बेबी ऑर्गेनो के कॉफ एंड कोल्ड गमीज़ को चूज़ करना मेरे पेरेंटिंग के लिए तो बहुत ही बेस्ट डिसीजन रहा है। आप इसे बेबी ऑर्गेनो के ऑफिशियल वेबसाइट से ऑर्डर कर सकते हैं और या फिर आप इसे फ्लिपकार्ट और अमेज़ॉन से भी बाय कर सकते हैं। स्टे हेल्दी, हैव अ गुड डे।